हुजूर फरमाते हैं तुम्हें पता है लोगों से तुम्हारी मोहब्बत कैसे बढ़ेगी? या रसूलल्लाह बता दें। हुजूर ने फरमाया जब कोई बंदा तुम्हारी महफिल में आए उसे जगह दिया करो। और मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया 3 काम करोगे तो मोहब्बत बढ़ेगी। जब वो आए तो उसे जगह दो, जब वो मिले तो सलाम लेने में पहल करो, और फरमाया उसे उस नाम से पुकारो जो नाम वो पसंद करता है। ऐसे नाम से ना पुकारें जिससे वो नाराज होता है। ये 3 काम करोगे तुम्हारा लोगों से प्यार बढ़ जाएगा, तुम्हारी मोहब्बत ज्यादा हो जाएगी।